जाकर अपनी बीवी से बोला, इस टिकट को अपने माथे पर रगड़ दो। बीवी ने वैसा ही किया। कंडक्टर ने वो टिकट पागल की जेब में डाल दिया और बोला, तो बताओ भाई आज कहाँ का टिकट है? पागल ने टिकट सूंघते ही कहा। आगे पागल क्या बोला वो सुनकर आप अपनी हंसी नहीं रोक पाओगे, लेकिन उससे पहले सेलिब्रिटीज को तो हर कोई लाइक कर देता है। आज अपनी माँ के लिए कितने लोग लाइक सब्सक्राइब करते हैं? और आपके लिए एक प्यारा सा चैलेंज है, कमेंट में आंख बंद करके माँ लिखो। जो ऐसा कर देगा उसकी माँ को 100 साल की लंबी उम्र मिल जाएगी। पागल बोला, अरे पायल तू यहाँ कैसे? बस स्टैंड पर काम करने लगी क्या?